नीला, लूज, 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 लूज. So today we have a patient. The नाम नूर बानो है, कोलकाता से ये आए. मेरा नाम गुलबानो है। मेरा पीछे डोरी में 4-5 साल से दर्द है। मैं यहाँ डॉक्टर के पास आई हूँ। So क्योंकि जो कंप्लेन है 4-5 साल से ये ওখানে যদি আর ব্যথা আমার সবসময় থাকে। इनको एग्जामिन करेंगे, उल्टा लेट जाना है. So when we check the limb length, जो ये वाला लेग है वो हमें लंबा मिल रहा है, राइट वाला लेग और लेफ्ट वाला. तो बिकॉज ऑफ शॉर्टनिंग इनको अलाइनमेंट फॉल्ट है, जिसकी वजह से इनकी जो राइट साइड की मसल्स हैं वो टाइटनेस में जा रही है. इससे हम फर्स्ट करेक्शन करेंगे. एडजस्ट द ओके थोरेसिक स्पाइन. ढीला छोड़े, ढीला छोड़े. इलेक्ट्रिक. ज़्यादा उठो। लंबा सांस लेके छोड़े. रिलैक्स. लंबा सांस छोड़ें. लंबा सांस छोड़ दें. लंबा सांस छोड़ दें. लंबा सांस छोड़ दें. वेरी गुड. लंबा सांस छोड़ दें. लंबा सांस छोड़ दें. So to try the quick tool, see, correct the spine. वाह। So now we go to the thoracic spine. आपको लंबा सांस लेना है, छोड़ना है. रिलैक्स. लंबा सांस छोड़ दो. लंबा सांस छोड़ दो. गुड. वन माउथ. रिलैक्स. लंबा सांस छोड़ दे. लंबा सांस छोड़ दे. रिलैक्स. गुड. वन माउथ. छोड़ दे. छोड़ दे. गुड. वन माउथ. छोड़ दे. छोड़ दे. बढ़िया. शरीर को ढीला छोड़ेंगे. लंबा सांस. लंबा सांस. रिलैक्स. वन माउथ. वन माउथ. करवट लेंगे मेरी तरफ साइड में. शरीर ढीला रहेगा. लूज. इस तरह ढीला छोड़ेंगे. ढीला छोड़ेंगे. ढीला छोड़ेंगे. कट.